आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में जहां लोग जाने से भी डरते हैं। कांगो जंगल दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक और रहस्यमयी जंगल है। ये जंगल इतना बड़ा है कि उसके अंदर यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश समा सकता है। इसका एरिया 37 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इस जंगल में 10,000 से भी ज्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं। ये जंगल जितना बड़ा है उतना ही डरावना भी है, क्योंकि यहाँ 5,000 तरह के स्तनधारी जीव, 1,000 तरह के खतरनाक पंछी और 300 अजीबों गरीब जानवरों की प्रजातियां पाई जाती हैं। यहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं जिसके बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते हैं।